नमस्कार दोस्तों, आप देख सकते हैं मेरा हाथ में एक पक्षी है। ये पक्षी हमें खेत में मिला है। ये उड़ नहीं पा रहा था। खाना पानी देने के बाद इसे ताकत मिलने लगा है और ये अब उड़ना चाह रहा है। ये मांसाहारी पक्षी है दोस्तों। इसका पैर और चोंच में ब्लड लगा हुआ है दोस्तों। इसका नाखून बहुत ही नोकीला है। इन्होंने 4 बार मेरा हाथ में नाखून घुसा दिया। इस पक्षी का नाम हमें पता नहीं है। अगर आप सभी को पता है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं।